أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة وقال الله تعالى في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم صدق اللہ مولانا العظیم. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام پاک سے دو مختلف صورتوں کی مختلف آیات آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں. پہلے سورہ توبہ تھی جس کی آیت نمبر 111 اور اس کے بعد سورہ مدثر کی آیت نمبر 40 سے 46 تلاوت کی گئیں. یہ جو پہلی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی سورہ توبہ کی آیت نمبر 111 یہ اسلامی تاریخ کے اندر ایک انتہائی اہم سنگ میل اور موڑ پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی. مدینے سے جب لوگ مکے آنا شروع ہوئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کرنا شروع کی تو یہ 3 سالوں کا سلسلہ ہے. پہلے سال 6 لوگ آئے, اگلے سال 12 لوگ آئے اور پھر اس سے اگلے سال 70 لوگ آئے جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر آ کر بیعت کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام کے بارے میں پوچھا, اللہ کے بارے میں پوچھا, نبوت کے بارے میں پوچھا اور پھر کہا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ ہم سے کوئی عہد لینا چاہتے ہیں تو وہ ہمارے سامنے رکھیں تاکہ ہم اس آپ سے جو عہد کرنا ہے اس کی شرائط کو سن لیں, اس کے بعد پھر آپ ہم سے جو باتیں لینا چاہیں ہم آپ سے وہ باتیں کر لیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بات جو ان سے کہی وہ یہ تھی کہ انت عبدو ولا تشرکو بھی. اللہ رب العالمین کے بارے میں تو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا. اللہ رب العالمین اکیلا مالک ہے, اس کو اکیلا مالک ماننا. اور دوسری بات یہ کہی کہ عبادت کرنی ہے تو صرف اور صرف اللہ کی عبادت. دو باتیں کی اللہ رب العالمین کے حوالے سے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا اور عبادت بھی اللہ رب العالمین کے لیے خالص کرنی, اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں کرنی. پھر فرمایا کہ میں اپنے لیے تو صرف یہ بات کہنا چاہوں گا کہ جو بات تم اپنے اولاد کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنے رشتہ داروں کے لیے کرتے ہو, ان کی حفاظت کرتے ہو, جب میں مدینہ جاؤں تو میری حفاظت بھی تم اسی طرح کرنا, اس کا حق ادا کرنا. تو صحابہ کرام جو ابھی اسلام لانے کے اس مرحلے کے اندر تھے, ایمان لانے کے اس مرحلے کے اندر تھے, انہوں نے کہا کہ رسول خدا اگر یہ کام ہم کر دیں کہ اللہ رب العالمین کو اپنا رب مانیں, اس کے ساتھ کسی کو عبادت میں شریک نہ کریں, اسی کی عبادت کریں اور پھر آپ کی حفاظت کا ذمہ بھی اسی طرح لیں, اسی طرح آپ کی حفاظت کریں جس طرح حفاظت ہم اپنے بچوں کی کرتے ہیں, اپنے عیال کی کرتے ہیں, تو اس کے بدلے میں ملے گا کیا ہمیں؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بدلے میں آپ کو جنت ملے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وعدہ کیا ہے اور کچھ ہی دیر کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. اللہ رب العالمین نے سودا کر لیا ہے. دیکھیں یہاں بھی سودا ہو رہا ہے کہ زندگی میں تم جتنے معبودوں کی عبادت کرتے ہو ان تمام عبادتوں کو چھوڑ دو گے اور جن جن کو تم نے شریک کیا ہوا اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک سے تم باز آ جاؤ گے. اور اگلی بات یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا ہی محبوب رکھو گے, عزیز رکھو گے, قریب رکھو گے اور اتنا ہی ان کی حفاظت کرو گے جتنی حفاظت تم اپنے بچوں کی کرتے ہو اور اپنے عیال کی کرتے ہو. یہ وعدہ جب ان لوگوں نے کر لیا تو پھر رب کائنات نے یہ آیت قرآن پاک کے اندر نازل فرمائی. گویا کہ یہاں پر ایک اقرار ہے, ایک قول ہے اور ایک قول اس طرح کا ہے کہ یہ خرید و فروخت ہو رہی ہے. اس کو عربی زبان میں اس آیت کے اندر بے کا نام دیا گیا ہے, بے یہ اور عین سودے کو کہا جاتا ہے. ایک سودا ہو رہا ہے, سودا یہ ہو رہا ہے کہ ہم اپنی جانیں اور اپنا مال اللہ کے سپرد کر رہے ہیں, اللہ کو بیچ رہے ہیں. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. مال بھی اللہ رب العالمین تم سے لے رہا ہے اور تمہاری جانیں بھی تم سے اللہ رب العالمین لے رہا ہے, یعنی اللہ کے ذمے ہو رہی ہیں. تم اللہ کے لیے خالص کر رہے ہو اپنی جانوں کو اور اللہ کے لیے خالص کس طرح کر رہے ہو کہ تم یہ وعدہ کر رہے ہو کہ شریک کسی کو نہیں کریں گے اللہ کے ساتھ. تم وعدہ یہ کر رہے ہو کہ عبادت صرف اللہ کی کریں گے. تو یہ تم وعدہ کر رہے ہو اپنے نفس کا وعدہ, اللہ کی بندگی کا, اللہ کی عبادت کا. اور ساتھ ہی ساتھ تم یہ بھی کہہ رہے ہو کہ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت یعنی کہ اسلام کی حفاظت کے لیے جو کچھ کرنا پڑا ہم کریں گے,
बच्चों के ऊपर बंदा क्या करता है, उनकी हिफाजत के लिए माल खर्च करता है, उनकी हिफाजत के लिए, उनकी जिंदगी की हिफाजत के लिए, दुश्मनों के खतरा से हिफाजत के लिए अपना माल खर्च करता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का जो वादा किया है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो सहाबा मक्का से मदीना आएंगे उनकी हिफाजत का वादा, इन वादों के अंदर दो बातें हैं, एक तो जान अल्लाह रब्बुल आलमीन के सुपुर्द करना और माल फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के सुपुर्द करना। तो बदले में अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या देगा, बदले में रब्बे कायनात कहता है कि बेअन्ना लहुमुल जन्ना, इसके बदले में मैं तुम्हें जन्नत दूंगा। अब यहां पर मुफस्सिर ने बड़ी जबरदस्त गुफ्तगु की है, सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि देखिए दो अजीब किस्म के मामलात हैं, एक काम है जो इस दुनिया की जिंदगी के अंदर होना और दूसरा काम वो है जो मरने के बाद होना। तुम लोगों ने जो काम करना है दुनिया के अंदर अहले ईमान ने, वो काम ये करना है कि ये जान और ये अपना माल अल्लाह के जिम्मे अल्लाह के हवाले इस दुनिया की जिंदगी में करना है, इसके बदले में जो मिलेगा वो यहां नहीं मिलेगा, वो मिलेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से जन्नत की सूरत में, इस मरने के बाद मिलेगा, इस जिंदगी में नहीं मिलेगा, वो जिसका वादा रब्बे कायनात कर रहा है अन्ना लहुमुल जन्ना, वो तो मरने के बाद मिलेगा। लेकिन वो जो चीज मिलेगी उसका तो तस्वर भी दुनिया के अंदर इंसान नहीं कर सकता, बहुत बड़ी चीज है वो। लेकिन मामला ये कि मामला तो उधार का हो रहा है, यहां दिया जाएगा वहां मिलेगा, नकद सौदा नहीं है ये। नकद सौदा उसके लिए है कि जो कयामत पर, आखिरत पर, जिंदगी पर और मौत पर और जन्नत पर और दोजख पर इस तरह यकीन रखता हो जिस तरह बाहर उभरते हुए सूरज पर उसका यकीन है, इतना रास्ते से जिसका यकीन होगा वो कहेगा हाँ मुझे तो जन्नत चाहिए, जन्नत की हकीकतों को वो महसूस कर सकता है, फिर वो कहता है कि हाँ मुझे सौदा कबूल है। रिवायत में आता है कि जैसे ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह आयत नाजिल हुई है कि दो मदनी सहाबी हैं वो दौड़ पड़े हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ को थाम कर अपना हाथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में लेकर बैत की है, बै और उससे बैत निकली, हवाले किया जा रहा है अपने आप को अल्लाह के रसूल के, और कहा कि रसूल खुदा अगर ये बात है कि इसके बदले में जन्नत मिलेगी, देखिए जन्नत में यकीन कितना था, इसके बदले अगर हमें जन्नत मिलेगी तो हम अपनी जानें और अपना माल हम आपके हवाले करते हैं और आपकी हिफाजत उसी तरह करेंगे जिस तरह हम अपनी औरतों की और अपने बच्चों की हिफाजत करेंगे, और अगर हमारा इसके नतीजे के अंदर मुकाबला दुनिया के गौरों से हो जाए, दुनिया के कारों से हो जाए, अब हमें उसकी परवाह नहीं है। हमें मोहम्मद मुस्तफा मिल रहे हैं दुनिया की जिंदगी में और दुनिया की जिंदगी के बाद फिर हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन से जन्नत मिल जाएगी। सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ा प्यारा तबसरा किया है मुख्तसर से अल्फाज के अंदर, आप फरमाते हैं कि ये जो अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत का वादा कर रहा है ना, ये सिर्फ जबानी इकरार पर वादा नहीं कर रहा, जबानी इकरार पर ये मुआवजा नहीं मिलेगा जो जन्नत की सूरत में मिलेगा, इसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन अमल का मुतालबा कर रहा है कि जान भी दो और माल भी दो, और जान और माल देना तो अमल का मामला है, अल्लाह के दुश्मनों के खिलाफ खड़े हो जाओ जिंदगी के अंदर, दुश्मन हमला कर रहे हो तुम घर में बैठे हो और जुबान से कह रहे हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो ये अमल का जो तुम मुजाहरा कर रहे हो, ये कौल का मुजाहरा तुम्हें जन्नत के अंदर लेकर नहीं जाएगा, यहां पर अमल चाहिए, अल्लाह की राह में अपना माल देना, अल्लाह की राह में अपनी जान देना। बहुत सी अहादीस इस हवाले से मौजूद है और रब कायनात ने फस्तब शुरू बिबैकुम, इस जो बे है ये जो सौदा हुआ है इस पर तुम्हें बिशारत दी जाती है, तुम्हें मुबारकबाद दी जाती है, तो बहुत बड़ा सौदा है जो मोमिन अपने रब कायनात से करता है, अपने मालिक से करता है और अपने खालिक से करता है। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि किसी नफे की तजारत है, एक ऐसी नफे की तजारत जो हर मोमिन के लिए खोल दी गई है, यानी कि आज भी जो कहता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और आज भी जो कहता है कि मैं अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करूंगा, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करूंगा और मोहम्मद मुस्तफा के हाथ में हाथ देता है, यानी कि उनकी अताअत का ऐलान करता है, उनकी फरमाबरदारी का ऐलान करता है, तो कहते हैं कि ये सौदा तो कयामत तक के लिए जारी है, जो चाहे सौदे के अंदर शरीक हो जाए, आएगा तो सबके लिए फिर नाजिल हो गई, कयामत तक के लिए नाजिल हो गई, हम सबके लिए नाजिल हो गई, हम अपनी जिंदगियों के अंदर भी ये सौदा कर सकते हैं अल्लाह से सौदा। इन्नल्लाह अश्रामुल मोमिनीन, रब कायनात ने खरीद ली है तुम लोगों से तुम्हारी जिंदगी और तुम्हारा माल जन्नत के बदले में, अब ये खरीदना और लेने और देने का जो मामला जो करना चाहे कर ले रब कायनात से, तो ये रास्ता खुला हुआ है, इसके अंदर कोई भी रुकावट नहीं है। लेकिन मामला ये है कि अहले ईमान में भी जब ईमान हम लोग लेकर आते हैं तो मामला ईमान का सबका एक जैसा नहीं होता, फिर अहले ईमान के अंदर बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि जो मामला में बहुत आगे बढ़ जाते हैं। रिवायत के अंदर आता है कि गज़वे तबूक का मौका है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन से कहा है कि अल्लाह की राह में माल दो, तो आपने एक बहुत बड़ा वाकया सुना होगा कि एक ऐसे सहाबी भी हैं जो अपने घर का सारा सामान लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गए, और फिर ये रिवायत आती है कि पलट पलट कर घर की तरफ गए हैं और दीवारों पर हाथ जाके लगाकर देखते हैं। औरतों की आदत होती है, कच्चे घर होते थे कि सुइयां वगैरह दीवार में लगा दिया करती थी,
कि ये कहीं गिर ना जाए, किसी के पांव में न लग जाए, जरूरत का काम भी आ जाए, तो कोई सुई भी घर में न रह गई हो। तो हाथ मार मार के दीवारों की तलाशी ली, और अगर कोई सुई मिले तो वो भी लाके उस माल के अंदर छोड़ दिया। अब जरा गौर से सुनिएगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वो पूरा घर का माल लाकर पेश कर देना अल्लाह की बारगाह में कबूल कर दिया। अल्लाह के रसूल ने कबूल किया कि हाँ ठीक है, जमा करा दें। फिर वहीं पर एक दूसरा सहाबी आता है, और वो दूसरा सहाबी आता है तो वो अपने साथ सोन का एक टुकड़ा लेकर आते हैं, सोन का टुकड़ा, बाकी कुछ नहीं लाया, और लाकर अल्लाह रब्बुल आलमीन के प्यारे पैगंबर मोहम्मद मुस्तफा के हवाले किया, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापस कर दिया कि नहीं आप ना दें, आप ले जाकर रख दें। तो यहां पर सहाबा हैरान हो गए कि ये जो एक सोने का टुकड़ा लेकर आया, बाकी सारा घर भरा हुआ है, लेकिन इससे सोने का टुकड़ा भी कबूल नहीं किया। लेकिन वो जो दूसरा है सहाबी, यानी कि सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, उन्होंने पूरे घर का हर माल हर चीज लाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत पेश कर दी, वो तो कबूल हो गई। तो ये मामला क्यों है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस अमल पर सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने और बाद में मुफस्सिरीन ने जो तज़िया किया है, तबसरा किया, वो ये है कि यहां पर दिलों की जो कैफियत थी उसको मोहम्मद मुस्तफा जान रहे थे। सिद्दीक अकबर का ईमान इस नहज का है, इस उरूज का है, इस मेराज का है, कि ये सारा कुछ दे देने के बाद भी मुतसलसल नहीं होगा वो ईमान, मलाल नहीं होगा दिल के अंदर के मैंने क्यों दे दिया। लेकिन वो जो दूसरा है उसके दिल के उस ईमान की वो कैफियत नहीं है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महसूस कर रहे हैं, इसलिए वो माल वापस कर दिया। पहली बात तो ये ध्यान में रखनी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूलियत का मामला क्या है। वो दिलों के मामले से कबूलियत होती है। और फिर एक और मिसाल आई कि एक शख्स है जिसके पास दो दिरहम है, हदीस में आता है अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि तहकीक एक शख्स है जिसके पास दो दिरहम है और दूसरे के पास बहुत सी दौलत है, बहुत सा माल है। अब दोनों अल्लाह की राह में देते हैं, वो जिसके पास दो दिरहम है उसने एक दिरहम दे दिया यानी कि 50% दे दिया, और दूसरा है कि जिसके पास बहुत माल हो बताया उसने 100,000 दिरहम दिया, 100,000 दिरहम और 1 दिरहम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो 1 दिरहम वाला है वो 100,000 वाले से बाजी ले जा। बाजी इस तरह ली कि इसके पास तो 6 ही 2 दिरहम, इसने 50% मिलकर तो अपनी पूरी की पूरी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत पेश कर दी, अल्लाह की राह में पेश कर दी। लेकिन दूसरे के पास इस कदर माल है कि करोड़ों उसके पास मौजूद है, मालों मिलकर उसके पास मौजूद है, दिरहम उसके पास मौजूद है, उसमें से उसने 100,000 निकाल के दे दिया, इसमें कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तो ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। जो हमारे हालात हैं, इन हालात के नतीजे के अंदर जो इंसान जो कुछ दे रहा होता है, जिन हालात से इंसान गुजर रहा होता है, जिन कैफियत से इंसान गुजर रहा होता है, जो घर के हालात होते हैं, अपने उन हालात को, अपने दिल की उस कैफियत को, अपने माल और मता की उस कैफियत को देखकर अल्लाह की राह में जो खर्च करता है बंदा, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके उस दिल की कैफियत को 2 दिरहम में से 1 दिरहम देना और 1 करोड़ में से 1 लाख देना में जमीन आसमान का फर्क है। इसी तरह अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की रोशनी में देखते हैं कि सखावत की, इस अल्लाह के राह में माल खर्च करने की कितनी बड़ी फजीलत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सखावत अल्लाह पाक की बहुत बड़ी आदत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की आदत है, अल्लाह सखी है खुद, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन सखी को पसंद करता है। एक और हदीस के अंदर आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तहकीक बंदा सदका करता है, सदका अल्लाह की राह में देना, खैरात करना, भले वो रोटी का टुकड़ा हो, कुछ भी नहीं उसके पास, रोटी का टुकड़ा है उसके पास है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो जो एक रोटी का टुकड़ा उसने दिया, कुछ नहीं उसके पास, रोटी थी घर के अंदर मौजूद, उसने रोटी का टुकड़ा दे दिया किसी को, भूखे को, तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि वक्त के गुजरने के साथ साथ वो अजर की सूरत में, वजन की सूरत में और नेकी की सूरत में वो रोटी का एक टुकड़ा ओहद का पहाड़ है, ओहद के पहाड़ जितना बन जाता, दिया कितना था। फिर हदीस में जो आगे आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसाल देके फरमा रहे हैं कि एक औरत है कि जो कुछ भी नहीं उसके पास, एक निवाला है जो मुंह में डाल रही है, और साहिल आ गया, साहिल सवाल करता है कि माँ मैं भूखा हूं मुझे दे दो, तो वो मुंह में से निवाला निकाल के उसको देती है कि तू खा ले, बजाय कि मुंह में खुद रख ले अंदर, वो वहीं से निकाल के दे देती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कुछ वक्त गुजरता है, एक भेड़िया आता है, इसका छोटा बच्चा होता है, उस पर हमला आवर हो जाता है, उसको ले जाता है, ये उसके पीछे दौड़ती है, भेड़े के पीछे माँ है ना, पीछे दौड़ती है, मेरा बेटा करके पीछे दौड़ती है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपना फरिश्ता भेजता है कि ताकि जाओ जाके इस औरत के, इस बच्चे को, इस भेड़े के मुंह से निकालो और इस औरत को वापस करो, और उसको जाके बोलना कि यह सदका जो तुमने दिया था, एक निवाला अपने मुंह से निकालकर आज तेरे बच्चे की जिंदगी अल्लाह रब्बुल आलमीन उस निवाले की बदौलत बचा रहा है। इतना बड़ा अजर है अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह के अंदर देखना। फिर मैंने वही बात की, ये जो अल्लाह की राह में देना है इसके लिए अमीर होना जरूरी नहीं है, मालदार होना जरूरी नहीं है,
दौलतमंद होना जरूरी नहीं है, अरबपति और करोड़पति होना जरूरी नहीं है, दिल का सखी होना जरूरी है, दिल का गनी होना जरूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाकयात में आपने पढ़ा होगा कि वो ग़ज़वा तबूक पर एक साहबी है, कुछ भी नहीं है घर के अंदर, पश्चिमाने में अल्लाह के रसूल ने मांगा मैं क्या दूं, अल्लाह ने मांगा मैं क्या दूं, वो सारी रात जाकर एक यहूदी के बाग में पानी देते हैं, मजदूरी करते हैं सारी रात, और जब सुबह होती है उसको खजूरें मिलती हैं, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर देते हैं। अल्लाह के रसूल आधी वापस कर देते हैं और आधी उससे ले लेते हैं, और जो आधी ली गई है वो आधी उस पूरे माल के ऊपर फैला देते हैं और कहते हैं कि इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला पूरे माल को कबूल कर दे। सिद्दीक अकबर का घर का पूरा माल, उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का घर का आधा सामान, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ पड़े सखी सहाबी अल्लाह के रहमत देते उनका सामान, और सहाबा का इतना बड़ा सामान जितना वहां पर जमा हुआ है, उस सब के ऊपर वो रात की मेहनत के नतीजे में कमाई हुई होकर वो ज्यादा वजन हो गया अल्लाह की बारगाह के अंदर। तो इंसान किन कैफियत से गुजर कर अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में दे रहा है, अल्लाह के हाँ इस चीज को देखा जाता है, दिल की कैफियत को देखा जाता है, दिल के अंदाज को देखा जाता है, दिल के हालात को देखा जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस जरा गौर से सुनिएगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सखावत के लिहाज से अल्लाह की राह में देने के हवाले से अल्लाह से जो सौदा किया हुआ कि माल तेरा है, हालांकि है अल्लाह का माल, हमारा है क्या? जब हम दुनिया के अंदर आए थे तो क्या लेकर आए थे? खाली हाथ दुनिया के अंदर आए थे, जब जाएंगे तो क्या लेकर जाएंगे? खाली हाथ दुनिया से जाएंगे, लाएंगे लाए भी कुछ नहीं और लेके जाएंगे भी कुछ नहीं, लेकिन मामला ये कि वो जो कुछ हमने यहां कमाया वो अल्लाह की दी हुई सलाहियतों, कुव्वतों, उसकी दी हुई निगाह, उसकी दी हुई अकल, उसकी दी हुई कुव्वतों के नतीजे में हमने वो सब कुछ हासिल किया, तो सब कुछ अल्लाह का हुआ। वरना इस दुनिया के अंदर ऐसे बहुत से लोग हैं जिनका ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ जाता है, वो सारा हमारी तरह सही सलामत होने के बावजूद भी, हमारे हमसे ज्यादा ताकतवर होने के बावजूद भी, हमसे ज्यादा खूबसूरत होने के बावजूद भी, वो लोग दुनिया के अंदर कुछ भी नहीं कर पा रहे होते, कुछ भी हासिल नहीं कर पा रहे होते। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के प्यारे पैगंबर फरमाते हैं कि दोज़ख से बचो, दोज़ख से बचो, अगर चाह एक छुहारे का टुकड़ा देकर तुम्हें दोज़ख से बचने का मौका मिल जाए, यानी कि छुहारे का एक टुकड़ा देने से भी इंसान को दोज़ख से निजात मिल सकती है। छुहारे का एक टुकड़ा, कुछ भी नहीं है इंसान के पास, एक ही छुहारा अपने लिए रखा हुआ है कि मैं उससे रोजा खोल लूंगा या मैं किसी से खा लूंगा इसको, लेकिन किसी कोई मांगने वाला आ गया, कुछ खा लिया, कुछ उसको दे दिया। तो अल्लाह के रसूल सल्लम की हदीस है कि दोज़ख से बचो, दोज़ख से बचो, अगर चाह एक छुहारे का टुकड़ा देकर ही दोज़ख से बचना मुमकिन हो जाए। इसी तरह बहुत से लोगों को रोजी का डर होता है कि हमारे पास रोजी नहीं है, दौलत नहीं है, पैसा नहीं है, घर में कुछ नहीं है, क्या करें? अल्लाह के रसूल सल्लम की एक हदीस रहा सुनिएगा, इंसान हैरान हो जाता है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि रोजी तलब करो, रोजी तलब करो अल्लाह से सदके के जरिए, कुछ दो तो कुछ मिले। तुम्हारे दिलों की कैफियत है कि तुम खुदा के बारे में, खुदा की राह में सखी हो, खुदा तुम्हारे लिए सखी हो जाएगा, तुम वहां दोगे अल्लाह की बारगाह में, यहां तुम्हें अल्लाह उसके बदले में देता चला जाएगा। दूसरा हदीस में आता है एहसान के बारे में आता है, एहसान जब इंसान किसी के ऊपर करता है, किसी गरीब को देता है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये बुरी हलाकत से इंसान को बचाता है। इंसान डरता ना मुझे बुरी हलाकत ना हो, तकलीफ दह मौत मेरी ना हो, तो तकलीफ दह मौत से बचाने वाला मामला जो है ये किसी के ऊपर एहसान करो। और एहसान का मामला किस तरह होता है कि इंसान किसी के मुश्किल वक्त में काम आ जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये जो पोशीदा खैरात होती है, किसी को छुपा कर देना, किसी को नजर भी ना आए, ये अल्लाह ताला को इतनी पसंद है कि रब्बे कायनात का गुस्सा ऐसे पोशीदा खैरात के नतीजे में टल जाता है। और तीसरी बात अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने फरमाई कि अपने अजीज व अकारिब से जो तुम्हारा सुलूक है, ये सुलूक अगर खैर का तुम करो तो इसके नतीजे में तुम्हारी उम्र बढ़ जाएगी, तुम्हारे अंदर हसद नहीं होगा, तुम्हारे अंदर खैर का सुलूक होगा। आखिर में मैं आपके सामने एक हदीस का जो हमने जिंदगी भर सुनी थी लेकिन अभी ताज़ा मुताले के जैसे हदीस का बकिया टुकड़ा मेरे सामने से गुजरा, तो मैं चाहता हूँ कि उस हदीस का जो बकिया टुकड़ा है वो भी आपके सामने पेश कर दूँ। तो हमें हैरत होती है कि खुदा रब्बे ज़ुल्जलाल की अता क्या है, खुदा रब्बे ज़ुल्जलाल कितना खुद सखी है, खुदा रब्बे ज़ुल्जलाल कितना खुद गनी है, और खुदा रब्बे ज़ुल्जलाल हम सबसे कितनी मोहब्बत करता है। आपने ये वाक़या सुना होगा हदीस की रोशनी में कि जब मैदान हशर में हम सब लोग खड़े होंगे और मैदान हशर में हमारा मुकदमा पेश हो रहा होगा, हमारे मीज़ान में आमाल को तोला जा रहा होगा, उस वक्त अल्लाह की बारगाह के अंदर इस इंसानियत में से लोग खड़े हो जाएंगे जिनके हम लोगों ने हुकूक मारे होंगे और हक भी बिल्कुल हक साबित होगा कि हाँ हमने किसी का हक मारा है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अब इस बंदे से कहेगा कि हाँ उसको जो देना है जो, ताकि इसका हक अदा हो सके। अब बंदे के पास कुछ भी नहीं है कयामत के, उस खाली हाथ बंदा उठाए कब्र से, कुछ भी नहीं होगा सिवाय आमाल के। तो आमाल का मामला ये हदीस में आता है, ये होगा कि इसकी नेकियां उठा के उस बंदे के हक में डाल दी जाएंगी कि जिसने इसका इसने हक मारा था।
फिर हदीस में ये भी आता है कि ये सिलसिला चलता रहेगा ता वक्त ये कि इसकी नेकियां खत्म हो जाएंगी, लेकिन जो हुकूक के मारे लोग थे वो खड़े होते रहेंगे और हक के बारे में तलब करते रहेंगे, रब जलाल से हमें हमारा हक दिलाओ। अब मामला ये हो जाएगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह के अंदर जब इसकी नेकियां खत्म हो गई हैं और हकदार खड़े हुए हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अब इसके पास तो कुछ भी नहीं बचा, अब अल्लाह तबारक व तआला उनके गुनाह जिनके हक मारे गए उनके गुनाह उठाकर इसके खाते में इसके हिसाब में डालने का मरहला आ जाएगा। लेकिन इस मरहले पर हदीस का मैंने जब बकिया हिस्सा मुताला किया तो मैं हैरान हो गया, और यह हिस्सा शायद मेरा अंदाजा है कि बहुत से लोगों ने ना भी सुना हो। अब इस मौके पर हदीस में अगला ऐसा ये आता है कि जब अब इसके गुनाह इस खाते में डाले जा रहे होंगे तो उस वक्त रब्बे कायनात उस हक तलब करने वाले से मुखातिब होगा, हक तलब करने वाले से रब्बे कायनात मुखातिब होगा, और हक तलब करने वाले से अल्लाह रब्बुल आलमीन ये कहेगा कि वो देख रहा है तो जन्नत की तरफ जरा देख, वो जन्नत की तरफ महल देख, वो इमारत देख, उसकी खूबसूरती देख, क्या तू ये पसंद करेगा कि मैं तुझे जन्नत की वो इमारत दे दूं। तो वो जो बंदा हक तलब करने के लिए खड़ा हुआ और हक में उसको क्या मिलने वाला था, थोड़ा उसका बोझ हल्का हो जाता गुनाहों का, तो वो हैरान होता है और कहता है मैंने तो कोई ऐसा अमल नहीं किया कि जिसके बदले में इतनी खूबसूरत जन्नत की इमारत जन्नत का महल मुझे मिल सके। ए रब्बे जलाल, ये इनायत तू मुझसे किस नेकी के बदले में कर रहा है? तो रब्बे कायनात ये कहेगा कि मैं अपने इस बंदे के ऊपर रहम खा रहा हूं कि जिसकी नेकियां खत्म हो चुकी हैं सारी की सारी, इसके खिलाफ लोग खड़े होते रहे, इससे हक तलब करते रहे, नेकियां इसकी बढ़ गई, अब गुनाह तुम्हारे उठ के उसके हिस्से में जाने, तो मैं इसके हक में तुम्हें वो जन्नत देने के लिए तैयार हूं, तुम इसके हक से दस्तबरदार हो जाओ। तो खुदा बीच में आ जाता है अपने बंदे के लिए कि मेरे बंदे की बदियों में इजाफा न करो, इसके गुनाहों में इजाफा न करो, इसकी तौल में वजन न बढ़ाओ, मैं तुम्हें जो तुम्हारा हक है उसके बदले में जन्नत देने के लिए तैयार हूं, जन्नत का महल देने के लिए तैयार हूं, तुम उसके इसके बदले में हक माफ कर दो। तो जब रब्बे कायनात इतना बड़ा गनी है तो रब्बे कायनात की उस गना से इंसान मुस्तफीद हो जाए और मामला बड़ा आसान है। रब्बे कायनात कहता है कि दुनिया के अंदर ये सौदा कर लो, अपनी जिंदगी और अपना माल, जब फिर भी तुम्हारे इख्तियार में रहेगा, मैं लेके नहीं जाऊंगा तुमसे, रहेगा तुम्हारे पास, लेकिन खर्च करो तो मेरी मर्जी से खर्च करो, मेरी मर्जी से खर्च करो, मेरी राह में खर्च करो, करते रहो, खाओ भी इससे, पियो भी, पहनो भी, रहो भी अच्छे घरों के अंदर, इसी माल को इस्तेमाल करो, लेकिन किसी के ऊपर जुल्म के लिए इस्तेमाल ना करो, किसी नाइंसाफी के लिए इस्तेमाल ना करो और किसी गुनाह के काम के अंदर इस्तेमाल ना करो। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें नेकी के इस काम में आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमाए। अकूलु क़ौली हाज़ा, अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन, फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम।